राम राम भाई साहब ने जैसा कि आज मैं जब सुबह छत पे आता हूँ तो देखता हूँ तो आज सूरज मामा निकलने का मौसम अच्छा था। तो मैं अपने लॉफ्ट का पर्दा हटा देता हूँ। हटाने के बाद मैं अपने लॉफ्ट का दरवाज़ा खोल देता हूँ। खोलने के बाद मेरे सारे कबूतर जो होते हैं अपना धीरे धीरे करके बाहर आते रहते हैं। ये सब अपने पूरे बाहर निकल जाते हैं। मैं तो पानी चेंज कर देता हूँ। अरे इन लोग को वाला पानी पिलाता हूँ अजवाइन का। फिर मैं इन लोग को रोटी वोटी खिलाता हूँ। ये सब अपना रोटी एकदम अच्छे से मन से खाते हैं और मैं इन लोग को चारा भी फेंक देता हूँ उसे मिलाकर। तो मेरे सारे कबूतर एकदम अंदर जाने लगते हैं। फिर उनको मैं अंदर कर देता हूँ कैसे भी। फिर अपने लॉफ्ट के पास देखता हूँ तो सारे कबूतर अंदर होते हैं। फिर अपना लॉफ्ट का दरवाजा बंद कर देता हूँ। गाइस यहाँ मेरा वीडियो होता है बंद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।